हेलो एवरीवन, आज हम लोग भारत के प्रमुख झीलों के बारे में देख लेते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण हैं ये झीलें। ये हमारे पेपर में कई प्रकार से क्वेश्चन आता है कि ये झील किस राज्य में है, या उत्तर से दक्षिण झीलों का सीरियल लगाइए, या पूर्व से पश्चिम झीलों का सीरियल लगाने को आता है। बहुत ही सीरियसली देख लीजिए। सबसे पहले उत्तर से हम लोग चलते हैं, जम्मू कश्मीर में बुलर झील, डल झील, ठीक है, बहुत ही दर्शनीय स्थल हैं ये, बहुत ही खूबसूरत हैं। बुलर झील से होकर ही आपकी झेलम नदी बहती है, ये जम्मू कश्मीर में है। इसके बाद तशो मोरारी झील और पैगोंग तसो झील, ये लद्दाख में है, ठीक है। पैगोंग तसो झील और पर भारत और चीन का थोड़ा विवाद भी रहा है। उत्तराखंड में नैनीताल झील, भीमताल झील, बिहार में कांवर झील, पूर्वोत्तर में चलेंगे दीपोर बील झील असम, हल्फोंग झील असम, लोकटक झील मणिपुर। लोकटक झील में विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है आपका केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। फिर ये झील मेघालय में है। उमैम झील, चिल्का झील उड़ीसा में है, भारत की सबसे बड़ी लैगून झील। और हुसैन सागर झील बहुत महत्वपूर्ण है, ये हैदराबाद और सिकंदराबाद दो जुड़वा शहरों के बीच में है हुसैन सागर झील। कोल्लेरू झील ये आंध्र प्रदेश में है। पुलिकट झील आंध्र प्रदेश और आपके तमिलनाडु राज्य के बीच में बॉर्डर में है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दक्षिण में आ जाइए, अष्टमुडी झील ये आपकी केरल में है, उसके ऊपर सत्थमकोट्टा झील केरल में है, वेम्बनाड झील केरल में है। वेम्बनाड इंडिया की सबसे लंबी झील है, समझ रहे हैं, इसमें नावें चलती हैं, बोट लंबी लंबी चलती हैं। फिर आ जाते हैं सलीम अली झील महाराष्ट्र, लोनार झील महाराष्ट्र। ऐसा माना जाता है लोनार झील का जो बनावट है, उद्गम है, कैसे बनी है, तो ये एक पृथ्वी पर एक पिंड गिरा था, उल्का पिंड, उससे बनी है झील है। और कई लोग मानते हैं कि ज्वालामुखी उद्गार से बनी हुई झील है, ठीक है। तो दोनों बातें समझ लीजिए, दोनों पे क्वेश्चन आ सकता है। नल सरोवर झील आपकी गुजरात में है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पुष्कर झील राजस्थान में है, पुष्कर मेला लगता है, बहुत बड़ा विश्व में का मेला है ऊँटों का। सांभर झील बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी झील है जिसमें बहुत नमक है, नमकीन ये झील है हरी उसकी राजस्थान की। और राजस्थान में और भी एक दो झीलें डिडवाना वगैरह हैं, ये सबसे प्रमुख हैं, ठीक है। तो ये भारत की प्रमुख झीलें, इनको आप